हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप अपने मोबाइल में कीबोर्ड पर साउंड लगाना चाहते हैं, यानी कि जब भी आप लोग टाइपिंग करेंगे इस तरीके से, तो आपका जो कीबोर्ड है उसमें आप लोग यहाँ पर साउंड लगाना चाहते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल के कीबोर्ड पर सॉन्ग मतलब कि साउंड यहाँ पर इनेबल करेंगे। तो यहाँ पर आपको इनेबल करने के लिए सबसे पहले आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल में जो कीबोर्ड है उसको ओपन करिए। तो इस तरीके से ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको ये जो सेटिंग का ऑप्शन है वो यहाँ पर आपको दिखेगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोग क्लिक करेंगे तो फिर उसके बाद यहाँ पे आपको प्रेफरेंस का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आप लोग यहाँ पर प्रेफरेंस वाले ऑप्शन में क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, साउंड ऑन की प्रेस, यानी कि जब भी आप लोग टाइप करेंगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल के कीबोर्ड पर साउंड यहाँ पर इनेबल हो जाएगा। तो अगर आप इसको इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आप इसको इनेबल कर सकते हैं। और उसके साथ साथ आप लोग यहाँ पर वॉल्यूम ऑन की प्रेस पे जो है क्लिक करके आप लोग जो टाइप साउंड है ना उसको आप जो है अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हैं कि आप लोग कितना टाइप साउंड यहाँ पर सेटिंग करना चाहते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ये जो सेटिंग है उसको कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।